हेलो सो गाइस, वी आर बैक विद अनदर वीडियो। सो गाइस यार, आज की वीडियो हमारी फिर से GT5 के ऊपर है। वो भी मतलब गेमिंग की है, GT5 के ऊपर है, ठीक है। एंड यार गाइस, आज की वीडियो मज़े की होने वाली है, क्योंकि आज यार हम पता नहीं यार मज़े की होने वाली है कि नहीं, मुझे तो पता नहीं है। आप देखते हैं क्या होता है यार। चलो अभी जल्दी स्टार्ट करते हैं। और माइकल हमारे सामने है, पूरी क्लीन शेव करके आया है अभी, पागल सा, ठीक है। अभी हम गैरेज में जाते हैं, और गैरेज में हम देखते हैं हमारे पास अभी कौन सी गाड़ी अवेलेबल है। यहाँ पे हमारे पास एक तो यूरो है, एंड फिर ईवो 1 है। ईवो 1 वो है, यूरो 1 ये वो है यार। इसको देखो करो, ये रेंज रोवर आ गई, यहाँ पे मर्सिडीज़ आ गई यार, ठीक है। सो अभी आप लोग बताओ हम कौन सी गाड़ी लेके जाए। वेट गाइस, हमारा कैमरा हमारा थोड़ा सा हो गया, ठीक है। अब तो देखो यार, अभी यहाँ से कोई गाड़ी नहीं लेके जाते मेरे ख्याल से, नहीं ले जाते मेरे, ये ले जाते यार, ठीक है। अपनी और फूटो 1 है, अच्छा फूटो है ये, फूटो लेके चलते हैं इसको बाहर। एंड आगे गाड़ी है इस बार आगे यार। चलो भाई, एग्जॉस्ट चेक करो यार साहब को यार। ओ भाई चेक करो यार, भाई एग्जॉस्ट चेक करो यार। चलो भाई साहब चलते हैं अभी। और इसका तो मैं हेडफोन कनेक्ट कर लेता हूँ यार, ठीक है। आप लोगों का आवाज़ छोड़ो यार, मैं ही कर लेता हूँ। चलो इस ओ बाइक वाले से रेस लगाते हैं इस। चलो चलो चलो, आए हाय, ये इस बाइक वाला यार। हाँ ड्रिफ्ट, क्या ड्रिफ्ट थी यार। ओहो, बेंट ले जा रही है, अपने घर चलते हैं यार इसे। ओहो भाई, पता है स्कूटी लेके कह रहा है, स्कूटी लेके कह रहा है यू नो हाउ मच दिस कॉस्ट। अरे यार मुझे इंग्लिश समझिए। वो कह रहा है ना, तुम्हें पता है इसकी क्या कॉस्ट है इस कार की। और कार तो थी नहीं, बाइक थी वो, और वो भी स्कूटी भाई। 1,000 डॉलर की यार, क्या है यार, ये भी पागल है इस। और मैं आपको दिखाता हूँ गैरेज में हमारे कौन कौन सी गाड़ी है। ये रही ऑडी, ठीक है। एंड ओह, और यहाँ पे अंदर रोल्स रॉयस एंड साइकिल एक है। और इसको गाइस अंदर खड़ी कर देते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं, ठीक है। ऐसे गाड़ी कर देते हैं। चलो गाइस यार, अभी मैं जा रहा हूँ जिम, तो मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ यार। अभी हम आ चुके हैं जिम से वापस, ठीक है। तो अभी यार माइकल यहाँ पर ही था। एंड जल्दी से घर के अंदर जाते हैं और कपड़े चेंज कर देते हैं, क्योंकि हमने काफ़ी दिनों से यही कपड़े पहने हुए हैं यार, काफ़ी दिनों से यही कपड़े पहने हुए हैं, ठीक है। एंड उससे पहले मेक श्योर कर देते हैं कि वो क्या इसका नाम है, जिमी घर पे है या नहीं। ओके, ओडी हमने पहन ली, ठंड है यार। और एश नोज पे पहन ली हमने, पैंट भी पहन ली, और ग्लासेस हो जाने थे, शूज़ हो जाने थे। ओके, तो जिमी घर पे नहीं है, और ट्रेसी भी घर पे नहीं है। और ये क्या घर का हाल हुआ है। वेट अ मिनट, मुझे डर लग रहा है, कोई भी नहीं घर पे। वेट अ मिनट, वेट अ सेकेंड, ये तो घर चुप रहा है यार, वो तो नहीं है, कोई भी घर पे नहीं है यार। ट्रेसी की गाड़ी यहाँ पे खड़ी हुई है, लेकिन जीवी नहीं है, और अमेंडा भी नहीं है। माइकल की वाइफ नहीं है।
और साइकिल अपनी पता नहीं किधर गई, मेरे ख्याल से यार हट गई होगी। एंड सो गाइस अभी हम जाते हैं एक न्यू कार मॉडिफाई करने के लिए। पैसे तो खैर हमारे पास ठीक ठाक है, लेकिन नहीं यार मेरे ख्याल से नहीं करनी चाहिए मैं मॉडिफाइड, सेविंग करनी चाहिए। लेकिन यार ये गाड़ी मुझे देख के ना कंट्रोल नहीं होते यार इस गाड़ी। हाँ मुझे ये गाड़ी मॉडिफाइड करने में बहुत मज़ा आता है यार लिटरली गाइस। यार इसकी मॉडिफिकेशन कोई नेक्स्ट लेवल ही है, ठीक है। सो सॉन्ग को हम बंद कर देते हैं। और ओ भाई ये ऐसे यार एक लौती गाड़ी है जो मुझे सबसे अच्छी लगती है GTA में, पूरी लॉस सैंटोस में GTA के अंदर में सबसे अच्छी ये लगती है। और इसकी मॉडिफिकेशन भी सबसे अच्छी मुझे इसकी लगती है यार, मॉडिफिकेशन भी भाई मुझे सबसे अच्छी इसकी लगती है, ठीक है। सो चलो ओ ठोकेगा आराम से चलो ऐसे। ओ टाटा नैनो गाइस, टाटा नैनो यार मॉडिफाई हुई है टाटा नैनो भी। और ये आ चुके हैं हम यहाँ पर, फूटो है इसका नाम है, असल में तो कोई और ट्रोला ही है कोई यार। हम लगाएंगे ये वाला, ये अलग अलग मॉडिफिकेशन करेंगे ना, उसमें अलग चीज़ पे भी अलग होगी, ठीक है। और इस पर ये फिर लगा देते हैं। अरे नहीं यार गैस सुना किया कर गाइस, कह रहे ना ये गाड़ी वुमेन की है, मैंने पहचान लिया भाई। तो वो गैस किया ही लेगा यार, हर अच्छी गाड़ी को ना जो लड़कों की होती है ना उसको ये बना देता है कि लड़की होगी। मतलब यार क्या है यार ये बंदा क्या है। अच्छा ये हम कर देते हैं और हॉर्न हम ऊप वाला कर देते हैं यार। एंड लाइट्स हम एक्स नियॉन, ऑब्वियसली न्यू लाइट्स हम नहीं लगाएंगे, फालतू के खर्चे याद नहीं होते मेरे से। और हाँ सबसे बड़ी बात कलर हम मैट डिसाइड करते हैं और कोई अच्छा सा हो ना, लाइक ऑरेंज नो, मेरे ख्याल से क्लासिक में ब्लैक सही रहेगा, या फिर हाँ लाइट ब्लू, क्लासिक है यार तो ठीक है भाई, लाइट ब्लू कर देते हैं दोनों में। प्लान ओहो यार कैमरा एक तो ये हो जाता है ना, लाइट ब्लू यहाँ पे लाइट ब्लू आता होगा, वे रास्ते में इसलिए आ गया लाइट ब्लू, ठीक है। और रोल केज करे या ना करे, कर देते हैं यार, रोल केज तो ज़रूरी है। रूफ स्पॉइलर यस, स्कर्ट्स एक ही स्कर्ट सा लगा देते हैं। स्पॉइलर हाँ स्पॉइलर ये लगा हुआ है, ये लगा देते हैं। और सस्पेंशन स्पोर्ट सस्पेंशन, ट्रांसमिशन को रहने दो, टर्बो ऑब्वियसली टर्बो तो लगाना है। अब व्हील्स हम कोई और लगाएंगे, पिछली बार हमने कोई और लगाए थे, पिछली बार हमने उस वाली पे हमने लगाए हुए हैं ये वाले, इस पे हम लगाएंगे ये वाले यस। एलो फिर एलो बुलेट प्रूफ भी करा लेते हैं यार टायर्स को, बुलेट और 22,000 रहते हैं अब नहीं गाड़ी को, अब गाड़ियों को मॉडिफाई नहीं करना बस ख़त्म। वही इतना खर्चा हो गया यार, इसलिए होती है यार, क्या करें आप। चलो ऐसे कैमरा सेट करते दोबारा से। चलो भाई साहब हाँ चेक करो भाई,
भाई आप लोगों को पटाखे सुनाई देते ना, मैं मज़ा आ जाता। क्या पटाखे यार। आहा मज़ेदार, फुल खतरनाक पटाखे भाई, फुल खतरनाक। चलो ओ बेंटले, ओके यस। चलो सो यार, फिर आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों को मज़ा तो लाइक नहीं, आई होप आप लोगों को मज़ा तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। ओके बाय बाय, टाटा, गुड बाय, चलो शाटो।